नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत करते हैं इस वीडियो में। आप देख रहे हैं टेक्निकल ईडीयू एम्स यूट्यूब चैनल कॉल्ड एस एम्स एजुकेशन। मैं हूं आपका दोस्त अभय। आज के इस खास वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं यूपी ट्रिपल एस की तरफ से जो जूनियर असिस्टेंट का जो टाइपिंग टेस्ट का एग्ज़ाम हुआ था उसकी यहाँ पे रिजल्ट आ गया है। तो आप सभी लोग जाके तुरंत वेबसाइट पे चेक कर सकते हैं। जैसा कि आपको यहाँ पे यूपी ट्रिपल एस की तरफ से मेरे पीछे आपको एक प्रकार का नोटिफिकेशन दिख रहा होगा और एक प्रकार की विंडो स्क्रीन दिख रही होगी। वहाँ पर हम लोग पूरा अच्छे तरीके से समझेंगे। जैसा कि आपको दिख रहा है कि मेरे पीछे स्क्रीन आ गई है, उसमें से पूरा लिखा गया है उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग, पिकअप भवन तृतीय तल गोमती नगर। ये दिनांक 31 जुलाई 2020 का, यानी कि आज मैं जो वीडियो बना रहा हूँ आज वही डेट है। और यहाँ पे आवश्यक सूचना ये दिया गया है कि आयोग की विज्ञापन संख्या वगैरह वगैरह, ये कनिष्ठ सहायक विशेष चयन जो स्पेशल रिक्रूटमेंट था यहाँ पे प्रतियोगित्मक परीक्षा 2017 के अंतर्गत विज्ञापित कनिष्ठ सहायक के 115 रिक्त पदों पर चयन हेतु संपन्न लिखित परीक्षाएं के लिए उपरांत द्वितीय चरण की टंकण परीक्षा हेतु आहार पाए गए अभ्यर्थियों की हिंदी व अंग्रेजी टाइपिंग आयोजित किए जाने संबंध हेतु सूचना ये पूरा बताया गया है किसके बारे में। तो जैसा कि आप देख रहे हैं, आयोग की बैठक दिनांक 31/07/2020 में लिए गए निर्णय के क्रम के प्रश्नगत विज्ञापन के अंतर्गत चयन के द्वितीय चरण की संपन्न टंकण परीक्षा के आधार पर कुल कम से कम 396 अभ्यर्थी अनुरक्षित 00, अनुसूचित जाति के 147 और अनुसूचित जनजाति के 26 व अन्य पिछड़ा वर्ग 223 साक्षात्कार हेतु आहार घोषित किए गए हैं। वह 274 अभ्यर्थी टंकण परीक्षा में अनहार पाए गए हैं तथा 117 अभ्यर्थी टंकण परीक्षा में अनुपस्थित रहे हैं। उच्च परिणाम के शैक्षिक आरक्षण के अंतर्गत आहार पाए गए अभ्यर्थी अपनी मूल्य लंबवत श्रेणी के सम्मिलित हैं। पूरा बताया गया है कि कितने कितने लोग यहाँ पे सेलेक्ट हुए हैं। और जैसा कि आपको मेरे पीछे दिख रहा होगा कि सभी जो भी सिलेक्टेड स्टूडेंट हैं उनका यहाँ पे रोल नंबर आपको दिख रहा होगा कि अगर आपने 2017 में ये वैकेंसी में फॉर्म भरा था, अगर आपने टाइपिंग एग्ज़ाम दिया था तो आप ज़रूर से ज़रूर जाइए, एक बार उसको चेक करिए। अगर आपका इसमें लिस्ट में नाम है, अगर आपको रोल नंबर मैच करता है तो बहुत बहुत आपको धन्यवाद दोस्तों। आप जो नेक्स्ट लेवल था इसका, यानी कि इंटरव्यू का, उसके लिए आप एलिजिबल हो गए हैं। तो इंटरव्यू की जब भी यहाँ पे आपको नोटिफिकेशन यहाँ पे बताई जाएगी या फिर जब भी आयोग की तरफ से नोटिफिकेशन यहाँ पे आएगा तो आपको सबसे पहले इस चैनल के माध्यम से हम लोग बताने की पूरी कोशिश करेंगे। और इसी प्रकार की और गवर्नमेंट जॉब्स की नोटिफिकेशन और हर प्रकार की जानकारी पाने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद।